दोस्तों आप सबको तो पता ही है, कल निशा देने करा था अपना गेमिंग पीसी बिल्ड। तो आज हम उसको ही सेटअप करना है। तो सबसे पहले हमने सब कुछ किया अनबॉक्स डब्बे से, फिर उसके बाद निकालने के बाद हमने टेबल पे फिट करके रखा। उसके बाद हमें स्क्रीन में अच्छे से स्टैंड फिट करके हमने साइड में रख दिया। टेबल पे रखने के बाद हमने उसमें तार वार लगाए, कनेक्ट किया। फिर उसके बाद हमने सारे तारों का झमेला पा लिया। स्टार्ट करने के बाद देखा सब कुछ ओके ओके था। फिर सब कुछ ओके होने के बाद हमने एक एक करके चीजें फिट की। फिट करने के बाद हमने सही से फिट किया था, क्योंकि तार इधर उधर हो गए थे सारे के सारे। फिट होने के बाद हमारा प्रॉपर एकदम तार वार सब कुछ लग गया। फिर पीछे से एकदम अच्छे से करना है। पीसी का यही है कि तारों का झंझट हो जाता है बहुत ज्यादा। उसके बाद सब कुछ बिल्ड होने के बाद ये हमारा धासु पीसी रेडी।